हेलो गाइस, तो आज मैंने एक वुडपेकर की स्किन निकाली है इनक्यूबेटर वाली, जो कि मैंने तो इसको भी चलो टेस्ट करके आते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड में। भाई हेडशॉट तो मैंने देखे तो अच्छे लग रहे थे यार, स्किन के हिसाब से मतलब ठीक है, पर स्किन तो चलानी होती है, गन स्किन मैटर नहीं करती, चलानी आनी चाहिए। सब्सक्राइब फॉर मोर।